तुम कौन बोल रहा है? गोदी मीडिया। हेलो प्रिया है। अरे तू पागल है क्या? तू कहाँ फोन किया है? अरे मैं प्रिया को लगाया हूँ, यही नंबर पर साल भर बतियाया हूँ। अच्छा, हमको सिखा रिया है। अच्छा, कहाँ से बोल रहे हो? अरे मुंह से बोल रहे हो, कहाँ से? मजा। मुँह में तुम्हारा खुरबा दूंगी, हाथ गोड़ पूरा खुरबा दूंगी, खोपड़ी हमारा तू गरम कर दिया है। हेलो, सही बोलो ना, प्रिया है। नो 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 नो। हेलो, प्रिया है। बंद करो हाथ जोड़ के, मैं मोदी साहब से गुजारिश करता हूँ। अरे ये रॉन्ग नंबर है। 9 नंबर है, हम गिन के 10 नंबर लगाए हैं और तुम कल ही से कह रही हो कि 9 नंबर है। तू आदमी है कि बंदर है? लगता है मुझे तूने दारू पिया है। अबे ओ दिवाली की फुलझड़ी। लगता है तूने मुझे छीन लिया है। प्रिया का मोबाइल तूने छीन लिया है। बतिया हमारा कहे मानती नहीं, बढ़िया से मुझे पहचानती नहीं। बोलेगा ज्यादा, मारेंगे तबड़ा की कनपटिया झनझना जाएगा। अबे ओ दिवाली की फुलझड़ी। थाना में रिपोर्ट करा दूंगी, रखूंगा खेबे चार डंडा तो हो जाबे ठंडा। तो करना, परेशान हो गए हम लोग 2.5 साल से, ये भी परेशान हो गए, हम भी परेशान हो गए, करो फिर। तेरा प्यार वाला भुत्ता उतार दूंगी मैं, मिला जाएगा तो तेरे को सुधार दूंगी मैं। बिल्कुल रिस्क नहीं लेने का। फसादी लगा के भले मैं तो झूल जाऊंगा, प्रिया को बाकी मैं कभी ना भूल पाऊंगा। पगला तेरे समझाऊं कैसे, तुमको भरा मैं बताऊं कैसे? मैंने तेरे प्रिया का ठिकाना नहीं लिया है, मैंने तेरे प्रिया का ठिकाना नहीं लिया है। हेलो, प्रिया है। हेलो, प्रिया है। अरे यहाँ कोई प्रिया उरिया नहीं है। रात भर हम नहीं सोया हूँ, प्रिया के लिए बड़ी रोया हूँ। उसको जो कोई तकलीफ होगा, जान लो कि तनिको ना ठीक होगा। कोई तकलीफ होगा, जान लो कि तनिको ना ठीक होगा। तुमको भी मारेंगे और तुम्हारे प्रिया को भी मारेंगे, समझे? बताओगी जो कुछ कर जाऊंगा, माहुर खा के तो हरी दुआरी मजे जाऊंगा। करोगे भी यह जो दिखाओगे कसम, प्रिया से बात करवाएं तब हम उसको पता के खाली मजा तूने लिया नहीं। तो हार प्रिया, हमार जान है प्रिया। ये बताओ उसके लिए तूने क्या किया है? अरे जिससे तुम बतिया रही हो, मोबाइलिया हम ही ने दिया है। लिया हम ही ने दिया है। अबे ओ दिवाली की फुलझड़ी। बोलिए ना, प्रिया है। हाँ तो लो बतिया लो अपनी प्रिया से। ओ भाई, मारो मुझे, मारो मारो मुझे, मारो मारो। इस सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। कैसा लगा मेरा मजाक?